बॉयलर है। जी जी जी। इसमें मिल्क बॉयल होता है। अच्छा ठीक। बॉयलिंग के बाद जो है जब इसका टेम्परेचर जो है 85-87 डिग्री सेल्सियस हो जाता है जी, अच्छी तरह से बॉयल हो जाता है, तो उसके बाद इसको ठंडा किया जाता है। अच्छा तो ये जो यूनिट जो है ये जो है कूलिंग के लिए है। ठीक। कूलिंग के बाद जो है फिर जब जैसे इसका टेम्परेचर कम आ जाता है तो उसके बाद इसमें स्टोरेज होता है। स्टोर होता है, ठीक है। स्टोरेज के बाद जो है फिर यहाँ से लिफ्ट होकर उसमें जाएगा। अच्छा। और वहाँ से फिर जो है ये मीन के आपको और यहाँ पे इसमें पैकिंग इसमें आती है। अच्छा ठीक है। एक मिनट लाइट कम हो बेटा। ना ठीक है सर। हैं दरवाजे खोल दो, खिड़की खोल दो। हाँ खिड़की खोल दो। ना खोलना। अभी सब आराम कर रही आने दो चार हाँ ठीक है। और बच्चियों उधर है। अच्छा वो दूसरी तरफ। ये सब दूध देने वाली गायें हैं। अच्छा इधर कंप्लीट। हाँ हाँ। ये सब लॉट जो है दूध देने वाली हैं। अच्छा ठीक। बाकी दूसरी तरफ। हाँ उस साइड में। अब जगह नहीं हुई तो फिर हम लोग उस साइड में चलते हैं।